हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। आज मैं आपको पोएम बताऊंगी रेन वाली। दोस्तों, मैंने आपको पहले बटरफ्लाई बटरफ्लाई और मी एंड क्लैप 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 वाली पोएम बताई थी। आज मैं आपको रेन वाली पोएम बताऊंगी। जैसे रेन ऑन द ग्रीन ग्रास एंड रेन ऑन द ट्री, रेन ऑन द हाउस टॉप बट नॉट ऑन मी। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। कल मैं आपको दूसरी पोएम बताऊंगी। थैंक यू।